जल्दी छोड़। सो गाइस अभी बहुत खतरनाक सीन होने वाला है। लाइक हम लोग बाइक को घाट से नीचे उतारने वाले हैं, है ना। स्टार्टिंग रंजीत भाई कर रहे हैं। प्यार से एकदम लो, नीचे नीचे प्यार से एकदम जाने दो। उतर गया, जाने दो। बहुत बढ़िया। तुम उस साइड रहो, मुझे साइड। मोहित करो कोई। अरे बहुत इजी जाएगा, मेन वही था। वो देखो ना, छोटे छोटे सीढ़ी है। चलो तो गाइस एनएस तो आराम से उतर रही है, बट आरसी मेरी गाइस फट के हाथ में आ जा रही है। साइड है। Holy shit. पीछे रास्ता बंद है, टर्न कर लो, बंद है। थोड़ा सा आगे दो। बताइए यार। पीछे पूछ दो, एक सर्कल भी लिया मारेंगे। चलिए साधु भाई।
एक सर्कल भी तो यहाँ बनता है। ओए साइड जाओ, साइड जाओ। मैं बाइक साइड लेके जाओ ना ऊपर। चढ़ाई चढ़ाई सो गाइज ये चेक कीजिए, थर्सडे है, सेम डे 8 जून 3:27 एंड अभी हम यहाँ देखिए लाइक प्रॉब्लम थोड़ी हुई थी। और ये पुलिस स्टेशन देखिए, थाना भेलूपुर। तो यहाँ पे प्रॉब्लम हुई थी लाइक हम लोग घाट पे प्रैक्टिस वगैरह कर रहे थे, तो आई डोंट नो किसी ने कंप्लेन किया। उसके बाद फिर लीगल फॉर्मेलिटीज़ हुई थोड़ी सी, और उसके बाद इन्होंने बोला कि ठीक है आप जा सकते हैं, और एक वार्निंग देके मैं छोड़ दिया गया। और गाइस अभी बहुत थोड़ा लाइक मूड टायर्ड हुआ है, तो अभी चल रहे हैं घाट पे, फिर से चिल आउट करेंगे थोड़ा, है ना। उसके बाद क्या सीन बनता है आपको आगे दिखाते हैं। पुलिस वाला क्या बोल रहा है, हाँ। तुमको स्टंट करना था, हाँ। तुम्हें बाइक उड़ानी थी, हाँ। तुम्हें उतारना था, तुम नमो घाट चले गए होते। हाँ। मतलब ये नहीं बोल रहे गाड़ी ना उतारो ना करो, नमो घाट चले जाते। नमो घाट में वाह, मतलब वाह, कि जाके वाह, कर guys। सकते हैं हम लोग। अगर रोड पे पकड़ेंगे तो कहेंगे कि भाई ये रोड नहीं, है नहीं, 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 फिर अंकल ने बोला बेटा तू लोग क्या मगर सड़क पर पकड़ ले रही थी, पहली बात तो हम पकड़ ही नहीं पाए होते, हमारा हाँ, बुलेट बुलेट है। है, हम तो पकड़ ही नहीं पाते तो लोग भाग जाते हैं, लेकिन अब गिरफ्त में आ गए हो तो भाई ये सही बात है। रंजीत जाओगे अब दोबारा घाट पे जाना रहेगा तो। लेकिन गाइस एक बात मैं जरूर से बोलना चाहूंगा, लाइक हेड्स अप टू वाराणसी पुलिस। लाइक मैं लाइक डीप डाउन फीलिंग से बनारस पुलिस के लिए एक शॉर्ट आउट है, क्योंकि इस लेवल पे बनारस पुलिस ने हमें सपोर्ट कर रहे हैं। और लाइक इतना कुछ होने के बावजूद भी लाइक एक भैया हमसे मिले थे, वो भी पुलिस में जॉब कर रहे हैं, उनका ड्रीम है लाइक ही वांट टू राइड BMW गाइस, और उसके लिए वो जॉब कर रहे हैं। तो लाइक काफी अच्छा लगा। लाइक अब के जो पुलिस वाले लाइक वो भी पढ़े लिखे हैं, तो चीजों को समझ रहे हैं कि मोटर ब्लॉगिंग क्या होता है, फील्ड क्या। इवन वो हमसे बात कर रहे थे प्रभजोत के बारे में, EQ07 राइडर के बारे में, तो लाइक सुन के काफी अच्छा लगा गाइस, है ना। तो ऐसे ही गाइस कीप हसलिंग, कीप रोलिंग, कीप कैमरा रोलिंग, गाड़ी भी रोल हो रही है गाइस, तो कीप रोलिंग, स्टीयरिंग रोलिंग। नेक्स्ट ब्लॉग में ऑन कैमरा बोल रहे हैं कि नेक्स्ट ब्लॉग में बहुत जल्द आपको वीडियो देखने को आएगी कि हम लोग घाट के उस पार बाइक लेके जाएंगे, हम लोग ऑन सैंड चलाएंगे बाइक को। पानी हो गया, घाट हो गया, अभी बालू बचा हुआ, तब क्या। लेकिन नहीं, मेरा एक छोटा सा मैसेज है, देखिए आप एक बार ना कल को आप एक बार ब्रेक डाउन हो जाएंगे, आपको कुछ डैमेज हो जाएगा, तो आपको फिक्स होने में काफ़ी टाइम लगेगा। लेकिन बाइक का क्या है यार, बाइक टूटेगी फिटेगी फिर उसको बना लेंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो मेजर चीज़ होता है कि आप अपने आप को सेफ लेके चलिए, अपनी चीज़ों को सेफ लेके करिए। बाइक का क्या है यार, बाइक टूटेगी, एक बाइक नहीं दूसरी बाइक ला लेंगे, लेकिन लाइफ एक बार चली जाएगी दोबारा नहीं आएगी। लाइफ इज़ वेरी प्रीशियस ब्रो। वन विल गेम, बाय बाय।